दोस्तों, क्या भूख लगने पर आपके स्टमक से आवाज़ आती है? पर क्या कभी आपने सोचा है कि ये आवाज़ क्यों आती है? पहले तो सबसे बड़ा मिथ ये है कि वो आवाज़ खाली पेट के कारण आती है, लेकिन असल में वो आवाज़ खाली और भरे स्टमक दोनों में आ सकती है। जी हाँ, ये आवाज़ असल में हमारे स्टमक से नहीं बल्कि हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन से आती है। असल में ये आवाज़ हमारे स्टमक एंड स्मॉल इंटेस्टाइन की मस्कुलर एक्टिविटीज़ से होती है, यानी कि जब हमारे गैस्ट्रो इंटेस्टिनल ट्रैक्ट वॉल एक्टिवेट हो जाती है तो वो हमारे फूड, गैस और फ्लूइड्स को हमारे स्टमक और स्मॉल इंटेस्टाइन को मिक्स करने के लिए स्क्वीज़ करने लगती है।